गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. इन प्रीवियस लेक्चर्स ऑफ चैप्टर मोशन वी हैव डन अबाउट रेस्ट एंड मोशंस डेफिनेशन एंड वी हैव डन अबाउट डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट एंड द फिजिकल क्वांटिटी. वन फिजिकल क्वांटिटी रिलेटेड विद द डिस्टेंस दैट इज स्पीड. नाउ व्हाट इज स्पीड? स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस बाय मी टाइम. Distance by time. If we talk about its definition, then the definition of speed is total path traveled by an object per unit time. Total path per unit time. Okay. Now, if I ask you in this diagram, what is distance and what is displacement? We have done about distance and displacement. Now I want you to recall the terms distance and displacement. Distance is total path traveled. So in this diagram we can say this path or this route is distance, and this path, which we can see is the difference between B and A, is called displacement. Okay, we can recall it by its definition. Displacement is the shortest path traveled by an object, and distance is the total path traveled by an object. Okay, and as we have done, speed is a scalar quantity. What is scalar quantity and what is vector quantity? Scalar quantities are those quantities which requires only and only magnitude to describe it fully. I have given you the example of sugar, 2 kg of sugar. Okay, so hume kya hai ki the number 2 gives the full information about sugar. So sugar is a scalar quantity, or we can say mass is a scalar quantity. Similarly, speed is the scalar quantity. Why? Let us understand it with the help of an example. If I say there is a car which has a speed of 80 meters per second and it has to be traveled for 1 minute, calculate the distance traveled by the car. Calculate the distance traveled by the car. Can you calculate the distance traveled by it? Yes, of course, you can calculate. From which formula? From this formula. Speed is equal to distance by time. How can we calculate? Time ko hum equation ke equal ke is side le jaye, to kya hoga? Distance hume mil jayega. We can find the distance from this formula. Okay. From this formula, distance is equal to speed into time. Speed into time. आप करते हो मैथमेटिक्स में, सिंपल इक्वेशन है. Distance is equal to speed into time. Now put these values in this formula. What are these values? 80 meters per second and time, we have given the time 1 minute. Okay. Now time is in minutes and speed in 80 meters per second. मीटर पर सेकेंड आर द इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स के हिसाब से हमने क्या कहा था, SI यूनिट्स हैं किसके, स्पीड के. नाउ व्हाट इज SI यूनिट्स? SI हैज अ फुल फॉर्म ऑफ इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स. हैं क्या चीज और किया किस लिए गया, इंटरनेशनल सिस्टम बनाए किस लिए गए? जैसे लेट अस अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ एन एग्जाम्पल. For example, India deals in currency rupiah and America deals in US dollars. Okay, England deals in pounds. So every country has a currency of it and they deals in that currency. Aise hi, every country has its units to do measurements. फिजिकल क्वांटिटीज के मेजरमेंट के लिए भी हर एक कंट्री के अपने यूनिट्स थे.
फॉर एग्जाम्पल हम लेंथ को मेजर करते हैं फुट में, तो फुट भी हमें किसने दिया था? ब्रिटिशर्स ने. ओके, तो ऐसे ही अमेरिका के पास भी डिस्टेंस मेजर करने के लिए या लेंथ मेजर करने के लिए अपने अलग यूनिट्स हैं, पर्सनल यूनिट्स. लेकिन जब हम बात करें यूनिवर्सल लेवल पे, जब हम बात करें एक कि फॉर एग्जांपल इंडिया एंड अमेरिका डील करता है किसी लैंड में, तो अमेरिका अपने यूनिट्स में मेजरमेंट करेगा उस लैंड की, एरिया की, ठीक है, हम अपने यूनिट्स में मेजर करेंगे, तो एक डिस्प्यूट हो जाएगा ना उसमें, थोड़ा बहुत हिसाब में भी दिक्कत आ सकती है. ओके, सो उस मुश्किल को ओवरकम करने के लिए क्या किया गया, इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स बनाए गए, जिसमें लेंथ को मीटर में ही मेजर किया जाता है, चाहे आप इंग्लैंड में चले जाओ, चाहे आप अमेरिका में चले जाइए, चाहे आप केन्या में चले जाइए, चाहे इंडिया में चले जाइए, तो लेंथ को किसमें मेजर किया जाता है? मीटर्स में. और टाइम को किसमें मेजर किया जाता है? सेकेंड्स में. सो नाउ वी हैव टू चेंज द मिनट इनटू सेकेंड्स टू डू द कैलकुलेशंस. ओके, एंड वन मिनट हैज 60 सेकेंड्स. अब आप कैलकुलेशन कर सकते हैं. वी हैव टू कैलकुलेट डिस्टेंस. डिस्टेंस इज इक्वल टू स्पीड इनटू टाइम. स्पीड इज 80 मीटर्स पर सेकेंड एंड टाइम इज 60 सेकेंड्स. सो वी कैन मल्टीप्लाई एंड by the multiplication of them we can get distance is equal to 4800 meters. Now if I ask you 4800 meters is the distance traveled by the car, but in which direction? If I ask you about the direction of car, can you tell me the direction? No. Why? Because I haven't told you the direction of the car with the speed. क्या मैंने आपको बताया कि 80 meters per second speed है कार की किस direction में? नहीं बताया ना. So car can have any direction. It can go in north direction, east direction, or in south direction. That is the distance. We have the formula of speed. And is equal to distance by my time, and distance is a scalar quantity. So that means if distance is a scalar quantity, speed is also a scalar quantity. Why? Because we get it from the distance. Okay. But if we talk about speed of an object with a specific direction, then it is called as velocity, not as speed. अगर हम किसी ऑब्जेक्ट की स्पीड को किसी डायरेक्शन के साथ बताएं, तो क्या हुआ, हमने स्पीड में तो मैग्नीट्यूड दे दिया एंड डायरेक्शन में हमें हमने उसे डायरेक्शन प्रोवाइड करवा दी. सो वो क्या बन गई? एक वेक्टर क्वांटिटी बन गई. और इस वेक्टर क्वांटिटी को जब हमने स्पीड एंड डायरेक्शन को एक साथ बोला, तो हम उस वेक्टर क्वांटिटी को क्या कहेंगे? वेलोसिटी. स्पीड एंड डायरेक्शन कलेक्टिवली कॉल्ड एज वेलोसिटी. एंड व्हेन वी टॉक अबाउट डायरेक्शन, सो वी कांट टॉक अबाउट डिस्टेंस हियर. वी कैन टॉक अबाउट डिस्प्लेसमेंट हियर इन द प्लेस ऑफ डिस्टेंस. ओके, सो वेलोसिटी हैज अ फॉर्मूला. जैसे हमने ये किया, स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस ओवर टाइम, सो वी कैन ड्राइव फ्रॉम इन अ सिमिलर वे. वेलोसिटी स्पीड की जगह हमने क्या रखा? वेलोसिटी. एंड डिस्टेंस की जगह डिस्प्लेसमेंट. क्यों? क्योंकि डिस्टेंस तो स्केलर क्वांटिटी है, डिस्प्लेसमेंट क्या है? वेक्टर क्वांटिटी. और हमें क्या चाहिए? डायरेक्शन तो चाहिए चाहिए, तो डायरेक्शन हमें किसमें मिलेगी? डिस्प्लेसमेंट. सो वेलोसिटी इज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम टेक टू कवर दैट डिस्प्लेसमेंट. क्लियर? इसकी डेफिनेशन आपको नोट्स में मिल जाएगी. एंड वेलोसिटी इज अ वेक्टर क्वांटिटी. क्यों? क्योंकि डिस्प्लेसमेंट इज अ शॉर्टेस्ट पाथ, एंड शॉर्टेस्ट पाथ विल हैव इट्स डायरेक्शन टू. ओके, क्लियर? सो वेलोसिटी इज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट बाय मे टाइम टेक. एंड इसकी डिनोशन क्या होंगी? देखिए, वेलोसिटी इज डिनोटेड बाय स्मॉल v
एंड विद द एरो हेड ऑन इट्स हेड। यहां पे आपको एक एरो दिख रहा है, ये क्या दिखाता है? इट टेल्स अबाउट द डायरेक्शन ऑफ दैट फिजिकल क्वांटिटी। आप कहीं भी ऐसा सिंबल देखो तो समझ जाइएगा कि जिस लेटर के ऊपर ये एरो डला है वो क्वांटिटी क्या है, एक एक वेक्टर क्वांटिटी है। एंड इफ यू वांट टू डिनोट अ वेक्टर क्वांटिटी यू हैव टू पुट एन एरो ओवर द डिनोशन और लेटर। क्लियर? वी इज डिनोशन फॉर वी डिनोट शेयर वेलोसिटी विद एन एरो इज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी थी तो हमने एरो लगा लिया। एंड बाय टाइम, वेलोसिटी इज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम। नाउ टेल मी, कैन यू फाइंड द डिस्प्लेसमेंट फॉर फ्रॉम दिस फॉर्मूला? यस ऑफ कोर्स, डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू वेलोसिटी मल्टीप्लाइड बाय टाइम। ठीक है, डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू वेलोसिटी इनटू टाइम। नाउ यूज दिस फॉर्मूला टू फाइंड द डिस्प्लेसमेंट इन दिस एग्जांपल। इफ आई आस्क स्पीड इज इक्वल टू 80 मीटर पर सेकेंड टुवर्ड्स नॉर्थ, देन फॉर टाइम 1 मिनट, देन व्हाट इज द डिस्प्लेसमेंट कवर्ड बाय द कार? सिंपल सी बात है, 80 मीटर पर सेकेंड पुट कीजिए, टाइम 1 मिनट को चेंज कीजिए 60 सेकेंड्स में, एंड जो आंसर आएगा, फॉर एग्जाम्पल डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू 4800 मीटर आपका आंसर आ गया, तो उसके साथ आपको क्या करना है, टुवर्ड्स नॉर्थ लिख देना है, दैट इज डायरेक्शन विच गिव्स अस वेलोसिटी। ओके, सो डिस्प्लेसमेंट इज 4800 मीटर टुवर्ड्स नॉर्थ गिव्स अस द वेलोसिटी ऑफ द कार। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर? सो इस लेक्चर में इतना ही, फर्दर लेक्चर्स में हम करने वाले हैं एवरेज वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन। थैंक यू वेरी मच क्लास।